नींद में खर्राटे लेने वाले इंसान को अपने खर्राटों की आवाज़ क्यों नहीं सुनाई देती? जो हमारा ब्रेन होता है वो हमारे खर्राटे को इग्नोर करता है। गुड। हमारा मस्तिष्क यानी ब्रेन हमारी स्वयं की आवाज़ को, चाहे वो किसी भी तरह की आवाज़ हमारे शरीर से, हमारी बॉडी से निकले, उसे इग्नोर करता है, उसे अवॉइड करता है, इसलिए हमें खर्राटे नहीं सुनाई देते।